देखो मैंने तो आपको पहले ही बता दिया था, फायर से सेफ्टी चाहिए हो तो आदित्य फायर प्रोटेक्शन सिस्टम को याद करना ही होगा। उसी तरह आज हमने हमारा फायर सेफ्टी का काम एक होटल में नहीं बल्कि इंदौर की एक नंबर 1 कॉलेज रेनेसा इंस्टीट्यूट में किया है, क्योंकि आफ्टर ऑल यही हमारे देश का भविष्य है और इन्हें फायर से सेफ रखने की जिम्मेदारी आदित्य फायर प्रोटेक्शन सिस्टम्स की है। इस कॉलेज के रिसेप्शन के पास एंट्री गेट पर हमने दिया है 2-वे वाटर इनलेट कनेक्शन और साथ ही में फायर होजरील को कनेक्ट किया है। कॉलेज की फर्स्ट फ्लोर की स्टेयर्स पर हमने लगाया फायर हाइड्रेंट सिस्टम प्लस होजरील और अपोजिट साइड में दिया है हमने सिंगल डोर हॉसबॉक्स और ग्राउंड फ्लोर पर मल्टीपल जगह हमने लगाए हैं फायर एक्सटिंग्विशर्स जो कि आदित्य फायर प्रोटेक्शन सिस्टम से कस्टमाइज्ड है। आज ही अपनी बिल्डिंग की फायर सेफ्टी इंश्योर करें, कॉल करें आदित्य फायर प्रोटेक्शन सिस्टम्स को।